हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम चमन है और आप देख रहे हो टेक्निकल अपडेट यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं आईफोन 8 की। तो चलिए बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। और बॉक्स में कुछ पॉलीथीन ऊपर की साइड में दी गई है, तो पॉलीथीन को हमने हटा दिया है। और नीचे की तरफ प्रोटेक्शन के लिए एक और बॉक्स दिया गया है, वाइट कलर का। यहाँ पे एक और बॉक्स दिया गया है, तो यहाँ पे ये एक और बॉक्स है, तो इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं क्या मिलता है। तो यहाँ पे एक पॉलीथीन दी गई है फिर से ऊपर की तरफ, तो इस पॉलीथीन को फिर से हटा लेते हैं हम। और यहाँ पे बहुत ही प्रोटेक्शन के साथ हमें आईफोन 8 का बॉक्स यहाँ पे मिल गया। तो यहाँ पे एक ओरिजिनल आईफोन 8 का बॉक्स यहाँ पे मिल चुका है, जहाँ पे आपको एप्पल का लोगो भी दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे चार्जर और यहाँ पे ईयरफोन, यहाँ पे कुछ ऐसी डिटेल दी गई है पीछे की तरफ, आपको शायद दिखाई भी दे रही होंगी। तो चलिए देख लेते हैं आईफोन 8 हमको किस लुक में मिलता है, जो कि अगले ही महीने में इंडिया में भी लॉन्च हो जाएगा। तो चलिए बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पे फ़ोन के ऊपर कुछ कार्ड दिए गए हैं, तो देख लेते हैं कार्ड में क्या दिया गया है हमको। तो सबसे पहले फ़ोन को रखते हैं साइड में और देखते हैं कार्ड में हमको क्या क्या दिया गया है। तो यहाँ पे इसको खोल लेते हैं, यहाँ से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे सिम ट्रे टूल किट यहाँ पे दी गई, जिससे आप अपने सिम कार्ड को निकाल सकते हैं। और यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन दी गई है, जहाँ पे बताया गया है कि आप किस प्रकार से कौन सा की यहाँ पे काम करेगी। यहाँ पे होम बटन क्या काम करेगा, साइड वॉल्यूम बटन कैसे काम करेंगे। तो चलिए हमने सारा ये सब कुछ देख लिया और देखते हैं फ़ोन किस प्रकार से मिलता है। यहाँ पे आईफोन 8 में कैमरे भी कुछ अंतर दिया गया है, क्योंकि हमें आईफोन 7 में कैमरा वर्टिकली मिलता था, लेकिन इस बार हॉरिजॉन्टल मिलता है। चार्जर भी यहाँ पे यूएसए वर्जन चार्जर मिलेगा, जो कि इंडिया में काम नहीं करेगा। और यहाँ पे ईयरफोन में भी एप्पल का लोगो बॉक्स पे भी दिया गया। और यहाँ पे एक और मेन पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक नहीं मिलता है, अपने चार्जिंग पोर्ट से ही आपको इसका काम चलाना पड़ेगा। तो बहुत ही अच्छा दिया गया है। और यहाँ पे चार्जर के साथ एक फास्ट चार्जिंग केबल भी मिलती है, जिससे आप अपने आईफोन 8 को आसानी से चार्ज करते हैं। तो चलिए एसेसरीज़ को रखते हैं साइड में और देखते हैं फ़ोन हमको किस लुक में मिलता है। बहुत ही प्रीटी लुक यहाँ पे दी गई है, बहुत ही स्लिम सेट दिया गया है आईफोन 8। और नीचे की तरफ यहाँ पे आपको स्पीकर दिए गए हैं, जहाँ पे बहुत ही अच्छी वॉइस यहाँ पे मिलने वाली है। और यहाँ पे एक प्रोटेक्शन गार्ड के साथ ही आपको मिलता है, जिससे कि इसकी स्क्रीन पे कोई इफेक्ट ना पड़े। तो चलिए इसे हटा देते हैं और देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पे डिस्प्ले हमें मिल जाती है। तो यहाँ पे हमने हटा दिया है। आईफोन 8 को अगर हम आईफोन 6 से कंपेयर करते हैं, तो आईफोन 8 में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक यहाँ पे मिलने वाली है। आईफोन 8 में आपको स्टीलनेस बॉडी का उपयोग किया गया है, जिससे कि आपसे अगर आईफोन 8 छूट जाता है, यहाँ पे धरती में गिर जाता है, फिर भी इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि इस साइड में स्टील का उपयोग किया गया है, जिससे इस पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा गिरने से। तो नीचे की तरफ चार्जिंग पोर्ट और यूएसबी पोर्ट सभी आईफोन 8 में आपको 3.5 mm का जैक नहीं मिलेगा। आप यूएसबी पोर्ट में ही अपना चार्जिंग केबल वाले जैसे ईयरफोन को लगा के आप म्यूज़िक सुन सकते हैं। तो साइज़ बिल्कुल सेम है, लेकिन डिज़ाइन बहुत ही डिफरेंस है। आपको शायद फ़ोटो में नहीं दिख रही होगी, वीडियो में नहीं दिख रही होगी, लेकिन जब आप आईफोन 8 को हाथ में लोगे तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे मिलने वाला है दोनों ही फ़ोनों से। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ पे हर रोज़ आपको एक टेक न्यूज़ मिलती रहेगी। जय हिंद, वंदे मातरम।